अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है तुम सारे खैर खैरियत ना लो। सो अज दा व्लॉग शुरू करने हैं। सवेरे सवेरे दा टाइम है। रात को बड़ी शदीद बारिश थी है ते हुण बड़ा प्यारा मौसम बनया खड़ा है। देहात बहु घट मसाइल थींदन, लेकिन हिंदी निस्बत शहरन बहु ही ज़्यादा मसाइल थींदन बारिश के दौरान। ख़ास तौर उठा कर पानी का मसला थींदे क्योंकि तंग गलियां होंदियन। ही तो इलावा बिजली का भी काफ़ी मसला थींदे। ही तो इलावा अपना गैस का भी शायद मसला थींदे बारिश के दौरान। तो इतना कर मैं तो सारा माहौल लिखा दितम। तो हुण असां वेंदे पियूं शायद अलीपुर उठा कर नाश्ता वाश्ता करें क्योंकि मौसम भी बहु खूबसूरत बनया हुआ है ते नाल दे नाल तो भी इंजॉय करवाना। अलीपुर की तरफ रवाना थींदे पियूं। इत्थों सही पेट्रोल पवा गिंदू और खुशखबरी की गाल यह है कि पेट्रोल 40 रुपये सस्ता थी गया ही महीने।
अलीपुर पुज गए हैं सही। सब तो पहले तो शहर थोड़ा जहा काम है वो करे नू वल कितनी अच्छी जगह ते बैठे नाश्ता करे नू। कोहाट बंगिश ते पुज गई सही। हुण इत्था कर नाश्ता करे नू। गर्मा गर्म पराठे भी तैयार थिंदे पे। नाश्ता भी साडा आ गया सही ते असां शुरू भी कर दिते से। नाश्ते दे विच रोश अंडे छोले ते चाय हो सी। जै खावणे आ वञे। नाश्ता असा खा गए अल्हम्दुलिल्लाह। बस हुण चाय आ गई है। चाय पीते वाल इंशाल्लाह घर में निकल दूँ। वापस घर दो आंदे हुए रोड दा बड़ा खूबसूरत मंजर होंदा है। मैं आखे दोस्तों को ये भी दिखा देवा। उम्मीद है तो आज का व्लॉग अच्छा लगा उसी। तो मिल दो इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग। अपना ढेर सारा ख्याल रखा है। अल्लाह हाफ़िज़।